नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल शर्मा जी टेक न्यूज में। दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, ताकि आपको जो उपहारों की कड़ी में नए नए उपहारों के जो विजेता आ रहे हैं उनके बारे में आपको सबसे पहले अपने चैनल पर बताया जा रहा है। ये धूम मचा दे ऑफर की 6th विनर लिस्ट आ चुकी है, जिसके अंदर 51 विजेता हैं जिनको एयर कंडीशनर मिला है। और यहाँ पर एक तस्वीर दिखा रखी है, आपको जूम करके दिखा देता हूँ। एयर कंडीशनर का ड्रॉ निकालते यूडीवी के रविंद्र ठक्कर। तो दोस्तों, ये आपके सामने एक लिस्ट आ चुकी है, धूम मचा दे ऊपर एयर कंडीशनर विजेता। तो इसके अंदर अपने पास है 51 नाम। तो अपने अपने रसीद नंबर आप अपने पास रखिए, निकाल लीजिए। अब एक एक के नाम आपको बता रहे हैं। 537239, 800114, 118010, 1455 425, 1737728, 3199, 226909, 567646, 848732, 1203045, 1512286, 1810924। तो दोस्तों, अपने अपनी रसीद निकाल लीजिए और नंबर मिलाते रहिए, और चैनल वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आप वीडियो को लाइक करते तो हमें मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए नए नए वीडियो सबसे पहले अपलोड करने की तैयारी करते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। आगे चलते हैं। 813182962224, 612917, 867840, 1216508, 1549433, 1843726, 1082886, 3030504, 624416, 910988, 1220023, 1581288, 1858508। दोस्तों, बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक, क्योंकि अपन लास्ट में आपको एक बहुत ज़रूरी सूचना दे रहे हैं जो रीडर्स फर्स्ट ऑफर से रिलेटेड है। तो आप बने रहिए वीडियो के साथ। आगे चलते हैं। 124309, 426693, 703398, 982516, 1345164, 1638337, 154719, 494115, 738884, 1023421, 1366065, 1673395, 163392, 523339, 784103, 114619, 1453215, 1675907। तो दोस्तों, आप में से किस किस ने ये एयर कंडीशनर जीता है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब आगे चलते हैं। जो आपके रीडर्स फर्स्ट के लिए मैंने बताया था कि एक लास्ट में आपको बताएंगे क्या है आपके लिए। तो दोस्तों, आज रीडर्स फर्स्ट का जो कूपन नंबर 11 है वह आ चुका है। अब तक 10 कूपन आ चुके हैं। उनकी डेट मैंने आपको एक वीडियो बनाकर डाली थी, तो आप वहां से देख सकते हो। लास्ट के अंदर मैं वीडियो की लिंक भी दे दूंगा, तो लास्ट में आप वीडियो की लिंक पर जाकर भी आप देख सकते हो। रीडर्स फर्स्ट के बारे में जाने विस्तार से, ये वीडियो का टाइटल था। तो अभी इसके अंदर भी बहुत सारे उपहार हैं अपने पास में। तो ये एयर कंडीशनर इसके अंदर निकल चुके हैं, और इसके अंदर अब जो रीडर्स फर्स्ट का है इसके अंदर गारंटेड उपहार भी है, और धूम मचा दे ऑफर में भी गारंटेड उपहार था। तो सभी को इनाम जरूर मिलेगा। तो दोस्तों, बने रहिए अपने चैनल के साथ। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें चैनल को, और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। साथ ही हमें बताएं कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका प्यार यूं